हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। ये देखो कितने न्यू टॉयज है, कितने सारे जेसीबी ट्रक, कितने प्यारे लग रहे हैं। ये क्या है? जेसीबी। बम बम बम। जेसीबी को भी फ्लाईओवर से चढ़ा देते हैं। बम बम बम। टक्कर लग गया जेसीबी। कितनी प्यारी लग रही है। अब चलाएंगे हम स्पोर्ट्स कार। अब इसको भी यहाँ से चलाएंगे स्पोर्ट्स कार। बम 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 बम। प्यारे लग रहे हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 टॉयज है हमारे पास। एक ही कलर के। देखो, ओ ये क्या है? ट्रैक्टर। ये ट्रॉली कैसे पड़ा है? ये क्या है? सीएनजी। चलो चलो जल्दी इसके पीछे लगाते हैं। फटाफट जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो चढ़ गया। बम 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 बम। अब एक एक करके इनको भी चलाएंगे। बम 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 बम। पे स्टॉप। एक एक करके चलाएंगे। बम बम बम। क्या पड़ा है? तो दो स्पाइडरमैन टॉयज। वाह, कितने प्यारे लग रही हैं। जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो। था।